Yes, students, today I will revise first of all chapter 1, democracy, after that constitution, according to MCQ questions and one mark. First of all, definition. Anji, better stand up. Form of government in which rule of people exists. Democracy, very good. Next, yes, stand up. Stand up. A form of government in which rule of king or queen implies. Monarchy, very good. Next, form of government in which power lies in single hand. It is autocratic or democratic? Autocratic, very good. And the next, Dharya. Name the country in which women, they are not given right to vote because it is a non-democratic country. I'm giving you option. It is Saudi Arabia, India, or USA. Name the country in which women, they are not given right to vote. Saudi Arabia, very good. Anji, next. Name the only political party of China which always managed to win the elections. Harshit Bedi, aapko answer nahi aata? So many times I have discuss in the class. This is the yes, CPI, Chinese Communist Party. Anji, next beta. CCP, Chinese Communist Party. Okay, Anji. Robert Mugabe, leader of which country? Wait. Robert Mugabe, leader of which country? I'm giving you options. Mexico or Zimbabwe? Zimbabwe. Anji. PRI from which country? Only political party. Options. Mexico, Zimbabwe, India. Mexico. Okay. ANC, African National Congress, belong to which country? ANC, Africa National Congress, belong to which country? South Africa. Very good. South Africa became republic in which year? It's 1991, 1992, 1993 or 1994? 1994. South Africa became republic. पहली बार साउथ अफ्रीका का फर्स्ट टाइम जो है वो फ्लैग जो है वो अनफर्ल किया गया था 1994. हां जी गुरपाल. नेम एनी फोर डेमोक्रेटिक कंट्रीज इन द वर्ल्ड. इंडिया, ओके. लार्जेस्ट डेमोक्रेसी इन द वर्ल्ड, इंडिया. यूएसए इज डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक? डेमोक्रेटिक. व्हाई? Who is the current president of America? Biden. Sit down. Very good. Anji, Jia. Why Fiji is called non-democratic country? Very good. Because in the Fiji, those who are natives, natives ka matlab hota hai original inhabitants, their value of vote is double as compared to if any other Indian is living there. So automatically, agar Indian vote karega, to uska ek vote mana jayega. Agar Fiji original inhabitants vote karenge, to unka double mana jayega. Okay, very good. Hanji, Anshya. Why Estonia is called non-democratic? Very good. Hanji, Lavanya. Which form of government is considered best and why? And in one line. Why? Any one feature? People have? Very good. Hanji. In democracy, meaning of demo? People. Very good. Hanji.
इन डेमोक्रेसी रूल मीनिंग ऑफ क्रेसी, डेमो का मीन्स पीपल, क्रेसी का मीन्स रूल. तो व्हाट इज डेमोक्रेसी? रूल बाय पीपल. हाँ जी, नेक्स्ट. डू यू रिमेम्बर द डेफिनेशन ऑफ अब्राहम लिंकन ऑफ डेमोक्रेसी? हाँ जी, is all okay? Yes, democracy is a government of the people, for the people and by the people. Okay, next. What was apartheid policy? What was apartheid policy? Siram beta, haan ji, haan ji Gurpal. What was apartheid policy? Apartheid. Siram, haan ji. Huh? Definition. On the basis of? Separation on the basis of race. Separation on the basis of race and color between black and white. Is policy ka naam kya tha? Apartheid policy. Who followed this policy? White people. In which country? South Africa. And they discriminated. So what they did? They separated, they segregated the people on the basis of their color. Three color basically they considered: white, black and mixed. White means foreigner, black means negroes, and mixed कौन हो गए? Like we Indian. ठीक है? And who were not permitted to enter in the white areas? Black and mixed. तो मैंने आपको बताया था एक साइन बोर्ड होता था जिसमें लोगों को देखते ही शूट कर दिया जाता था. ठीक है? सो एट दैट टाइम मेनी पीपल दे वर किल्ड, दे वर टॉर्चर्ड, दे वर एक्सप्लॉयटेड बाय द व्हाइट साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट. सो दैट्स व्हाई एट दैट टाइम मेनी ऑर्गेनाइजेशंस वर फॉर्मड. हाँ जी बेटा, नेम एनी वन ऑर्गेनाइजेशन विच वॉज फॉर्म टू अपोज अपार्टहीड. इट वॉज कॉल्ड अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन. अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन का मतलब होता है जो बाकी छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट करती है. आपने पहले आंसर दिया था ना, फुल फॉर्म ऑफ एएनसी. हाँ, आपने आंसर दिया था ना. यस, आंसर इज सेम. क्वेश्चन मैंने ट्रेस करके बहुत पूछा है. अर्लियर यू हैव गिवन द आंसर अफ्रीका नेशनल कांग्रेस. अब मैंने आपसे पूछा विच वॉज अ अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन ऑफ साउथ अफ्रीका, एएनसी. सिट डाउन बेटा. हु वाज द लीडर ऑफ एएनसी? ओके, महात्मा गांधी, नेल्सन मंडेला, बी आर अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद. हु वाज द लीडर ऑफ अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस? बच्चे कांग्रेस का नाम जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, वो इंडिया का बताएंगे. अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस साउथ अफ्रीका में अपार्टहाइड पॉलिसी को अपोज करने के लिए नेल्सन मंडेला एंड मेनी अदर पॉलिटिकल पार्टीज ज्वाइन हैंड्स एंड दे रिवोल्टेड अगेंस्ट दिस गवर्नमेंट. बट व्हाट हैपन टू नेल्सन मंडेला? हाँ जी धैर्य, व्हाट हैपन टू देम? नेल्सन मंडेला के, वेरी गुड. विच चार्ज वॉज ट्रायल ऑन देम? कौन सा चार्ज लगाया था उनके ऊपर? चार्ज ऑफ प्रिजन का मतलब क्या होता है? जैसे किसके ऊपर लगाया था फ्रांस में? लुइस 16 के ऊपर. ठीक है? हाँ जी हर्षित, व्हेन ही केम आउट ऑफ जेल इन द इलेक्शन व्हाट वाज द रिजल्ट? ही वन विद द मैक्सिमम नंबर ऑफ वोट्स. सो व्हाट डेजिग्नेशन वाज गिवन टू हिम? व्हाट डेजिग्नेशन? हाँ जी प्रेसिडेंट. यस, ही बिकेम द फर्स्ट Black President of South Africa. In which year? 1994. How many years it took by the assembly to make constitution in South Africa?
वेरी गुड। 1994 में वो प्रेसिडेंट बने और कंट्री का कॉन्स्टिट्यूशन कब पास हुआ? 1996। यस, आफ्टर मेकिंग द कॉन्स्टिट्यूशन डू यू थिंक ब्लैक गवर्नमेंट, जो उनकी गवर्नमेंट बनी, दे गेव इक्वल राइट्स टू व्हाइट? यस, व्हाई? बिकॉज नाउ दैट साउथ अफ्रीका बिकेम रिपब्लिक एंड डेमोक्रेटिक लाइक इंडिया। हाँ जी, दसकरण, मैंने चार ऑप्शन आपको बताने हैं, उसमें से मेरे को राइट ऑप्शन बताना, ठीक है? इंडिया इज अ डैश कंट्री, मैंने ऑप्शन तो बताए नहीं। इंडिया इज अ ऑटोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक, सेकुलर और मोनार्की। डेमोक्रेटिक, तो ऑटोक्रेटिक क्यों नहीं है इंडिया? व्हाई इट इज नॉट ऑटोक्रेटिक? किंग नहीं है, चलो ठीक है। हाँ, और मोनार्की क्यों नहीं है? बिकॉज पोजीशन इज नॉट हेरिडिटरी। हमारी कंट्री में कोई भी पर्सन जो है, जो भी टाइटल्स उनको ब्रिटिशर्स के पहले दिए गए थे, वो अपने नेम के साथ वो टाइटल्स नहीं लगा सकते। एबॉलिशन हो गया सभी टाइटल्स का, ठीक है? सुनो, हाँ जी, गलती से हो गया, ठीक है? हाँ जी, सॉवरन, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सॉवरन? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सॉवरन? हाँ, नहीं, डेफिनेशन की फॉर्म में, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सॉवरन? ओके, हाँ जी, वेरी गुड। इट मीन्स आर गवर्नमेंट इज फ्री टू टेक एनी डिसीजन इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल। इसका सिंपल मीनिंग क्या है कि इंडिया अगर किसी भी कंट्री के साथ कोई भी ट्रीटी साइन करता है, इंडियन गवर्नमेंट नीड नॉट टू टेक एनी परमिशन फ्रॉम यूएसए, चाइना, जापान और रशिया और एनी अदर कंट्री। वी आर फ्री टू टेक डिसीजन रिगार्डिंग आर इंटरनल, इंटरनल का मतलब होता है कंट्री के अंदर, और एक्सटर्नल। लाइक एट प्रेजेंट अगर बाकी कंट्रीज अफगानिस्तान या तालिबान को सपोर्ट कर रही हैं, तो हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? दिस डिसीजन विल बी टेकन बाय इंडियन गवर्नमेंट। नोबडी कैन फोर्स इंडियन गवर्नमेंट टू सपोर्ट दोज, ठीक है? हाँ जी, नेक्स्ट बेटा, एडवाइस दे सकते हैं व्हाट टू, उसको एग्री करना या नहीं करना, दैट इज अप। ओके, व्हाई इंडिया इज कॉल्ड लिविंग डॉक्यूमेंट कॉन्स्टिट्यूशन? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज कॉल्ड लिविंग डॉक्यूमेंट, स्टिल फॉलोड लिविंग डॉक्यूमेंट। लिविंग का मतलब होता है, हम तो कहते हैं ये डाइस जो है वो नॉन लिविंग है, हम लिविंग है, तो हम कॉन्स्टिट्यूशन को लिविंग डॉक्यूमेंट कैसे कह सकते हैं? कॉन्स्टिट्यूशन ब्रीदिंग नहीं करता, तो वो क्या हुआ, वैसे क्या हुआ, वो नॉन लिविंग, ठीक है? तो कॉन्स्टिट्यूशन को हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन इज अ लिविंग डॉक्यूमेंट। इसका मतलब क्या है? बिकॉज देयर इज अ स्कोप ऑफ चेंज एनी लॉ, अमेंडमेंट। वंस इट वॉज प्रिपेयर्ड बाय कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, बनाने के बाद इसको क्लोज नहीं कर दिया, इसमें क्या रखा गया, स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट। एनी लॉ कैन बी चेंज इफ दैट इज नॉट एक्सेप्टेबल टू द सोसाइटी। आई कैन गिव यू मैनी एग्जाम्पल, सो मेनी अमेंडमेंट हैव बीन टेकन इन द कॉन्स्टिट्यूशन। रिसेंटली अगर बात करें तो फार्मर बिल के रिगार्डिंग जो लोग हैं वो क्या डिमांड कर रहे हैं, इट शुड बी अमेंडेड और चेंज। सेकेंड, जीएसटी, आज से 30 ईयर्स पहले लोगों को जीएसटी का पता नहीं होगा। आरटीआई, बच्चे आवाज नहीं आ बिल्कुल, आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन। आपने एक और एक्ट पढ़ा होगा 6th-7th में, हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005। 2000 से पहले, 5 से पहले गर्ल्स वर नॉट गिवन एनी असेस टू द प्रॉपर्टी ऑफ देयर फादर, इवन विडो दे वर नॉट गिवन एनी असेस टू देयर प्रॉपर्टी ऑफ हस्बैंड आफ्टर द डेथ ऑफ हस्बैंड। बट नाउ आफ्टर 2005 सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट, गर्ल्स हैव इक्वल असेस और शेयर इन द प्रॉपर्टी, विमेन और विडोज। तो ये भी एक तरह से क्या है, अमेंडमेंट। एबॉलिशन ऑफ, यस स्टैंड अप, एबॉलिशन ऑफ विच आर्टिकल गेव इक्वल स्टेटस टू जम्मू एंड कश्मीर? व्हाई? बिकॉज बिफोर आर्टिकल, नहीं, बिफोर अमेंडमेंट, हाँ,
बिफोर अमेंडमेंट जम्मू एंड कश्मीर हैज इट सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन, उसका अपना सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन था, सेपरेट फ्लैग था, उसकी गवर्नमेंट अलग होती थी, इंडियन आर्मी सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर को प्रोटेक्ट करती थी, बाकी गवर्नमेंट उनकी इंटरनल होती थी. सो दिस वॉज द रीजन वाई पाकिस्तान ऑलवेज अटैक्ड ऑन द बॉर्डर एरियाज ऑफ जम्मू एंड कश्मीर बिकॉज दे वॉन्टेड टू कैप्चर. ठीक है, सो दिस वॉज अ डिस्प्यूट बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडियन गवर्नमेंट. पाकिस्तान जम्मू एंड कश्मीर को अपना पार्ट बनाना चाहता था, बट आफ्टर द अबॉलिशन ऑफ आर्टिकल 370 नाउ इंडियन गवर्नमेंट हैज 100% कंट्रोल ऑन जम्मू एंड कश्मीर. इंटरनल गवर्नमेंट नहीं है अब, इंडियन गवर्नमेंट जो है उनको डील करती है. एंड नाउ दिस इज नॉट अ स्टेट, दिस इज ओनली अ टेरिटरी. ठीक है, वो देखो उधर आपका मैप है, आर्टिकल 370 गोज कश्मीर इज नाउ ऑन अ पार्ट टू ग्रो. ठीक है, हाँ जी इसकी टर्न है आपकी लवण्या. हाँ जी, हाउ कैन यू से आवर कंट्री हैज अडॉप्टेड सेकुलर मॉडल, वन मार्क वन लाइन. जब भी सेकुलर वर्ड आता है तो सेकुलर का मीनिंग क्या होता है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सेकुलर? ऑल मींस पर्सन ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन. ठीक है, यही वर्ड है रिलीजन. ऑल आर इक्वल, ये है इक्वालिटी. लेकिन सेकुलर वर्ड जब आता है तो दैट इज रिलीजन. जब भी अगर मैं आपसे ये पूछती हूँ कि इंडिया इज अ सेकुलर, इट मींस मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि आप रिलीजन वर्ड बोलोगे जिसमें आपने ये बताना है दैट ऑल आर फ्री टू अडॉप्ट एनी रिलीजन ऑफ देयर चॉइस. सेकेंड इज No particular religion is considered as the official religion of our country. For example, Sri Lanka का है Buddhism, UK का है Christianity, Pakistan का है Islam, Saudi Arabia का है Islam, China का है Buddhism, Japan का क्या है Buddhist. But in our country, we are given freedom and you are enjoying holidays of each and every festival. So that is the benefit of secularism to the students also. Okay, and third is you can take education in any religious institution, but condition is that us religious institution mein kisi bhi particular jo government schools hote hain, they will not promote any particular one religion. Yani ki jo government schools hain wo kisi ek religion ko promote nahi karenge. Theek hai. अब जैसे फॉर एग्जाम्पल कॉन्वेंट स्कूल्स हैं, कहने को वो क्रिश्चियन स्कूल्स हैं, दे कैन गिव एजुकेशन. वो क्रिश्चियन जो है जीसस क्राइस्ट के बारे में बच्चों को बता सकते हैं, उनकी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, लेकिन वो किसी भी तरह से दूसरे रिलीजन के लोगों को जो है प्रोवोक नहीं करेंगे. प्रोवोक का मतलब क्या होता है? अगेंस्ट नहीं करेंगे. और अगर कोई ऐसा कंप्लेंट करता है, ये किसके अगेंस्ट है? फंडामेंटल राइट. एंड जिस पर्सन को प्रोवोक किया गया है, सपोज पूरी क्लास में अगर 30 बच्चे हैं, 29 क्रिश्चियंस हैं, एक जो है वो मुस्लिम है या हिंदू है, किसी भी कम्युनिटी से है, उस पर्सन के साथ बच्चे के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन हुआ है तो उसका कौन सा राइट वायलेट हुआ? फंडामेंटल राइट. फंडामेंटल राइट हमें क्या देता है? राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन. ये पूरा जो केस है वो सीधा कहाँ जाएगा? सुप्रीम कोर्ट. और उसको जो भी उसके साथ हुआ है उसके लिए स्कूल अथॉरिटीज या वट एवर जो भी है तो उनको पे करना पड़ेगा. हाँ, केस हो सकता है. ठीक है, तो दिस इज द रीजन व्हाई वी कैन से आवर कंट्री इज सेकुलर. लेकिन लिसन, सपोज अब आप ऑस्ट्रेलिया हो, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में अगर ऐसा होता है तो वहां पे ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि वहां पे सेकुलर सिस्टम नहीं है. ठीक है, उन स्कूल वहां पे नहीं कर सकते क्योंकि वहां पे कहीं ना कहीं क्या होता है कि उनकी अपनी गवर्नमेंट उनको ही फेवर करे. हाँ, रूल्स स्ट्रिक्ट है वहां पे. ठीक है, सऊदी अरब में तो बहुत स्ट्रिक्ट. हाँ, दे आर नॉट फ्री टू सेलिब्रेट देयर फेस्टिवल्स ऑन ओपन ग्राउंड. घर में कर सकते हैं, बाहर नहीं. हाँ जी, नेक्स्ट. आर प्रीएम्बल हैज बीन टेकन फ्रॉम, जो प्रीएम्बल का मॉडल है दैट इज टेकन फ्रॉम विच कंट्रीज कॉन्स्टिट्यूशन? यूएसए, अमेरिका. अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन जो है प्रीएम्बल, उसका जो प्रीएम्बल है वो स्टार्ट होता है वी द पीपल ऑफ
यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, तो हमने सेम उसको कॉपी किया है, वी द पीपल ऑफ इंडिया। प्रीएम्बल की कॉपी हमने किससे की है? अमेरिकन मॉडल, अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से। ठीक है, यस। नेक्स्ट इज पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हैज बीन टेकन फ्रॉम विच कंट्री? हाँ जी, ब्रिटेन, वेरी गुड, सिट डाउन बेटा। पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट हैज बीन टेकन फ्रॉम ब्रिटेन, रीजन क्या है? जैसे हमारी कंट्री में टू हाउस है ना, लोकसभा एंड राज्यसभा, पार्लियामेंट ब्रिटेन की भी क्या है? हाउस ऑफ कॉमन एंड हाउस ऑफ लॉर्ड्स। ठीक है, आजकल क्रिकेट मैच जो है वो कौन से ग्राउंड पे खेला जा रहा है? लॉर्ड्स, लॉर्ड्स में खेला जा रहा है। दैट इज कॉल्ड द फादर ऑफ ऑल द क्रिकेट स्टेडियम, क्योंकि पूरे वर्ल्ड को क्रिकेट की फर्स्ट टाइम क्रिकेट वॉज प्लेस देयर। पूरे वर्ल्ड को क्रिकेट की नॉलेज जो है वो अल्टीमेटली किस कंट्री से मिली? इंग्लैंड। तो ये याद रखना, ब्रिटेन के हाउस याद रखो, ब्रिटेन के टू हाउस कौन से हैं? हाउस ऑफ कॉमन, हाउस ऑफ लॉर्ड्स। वहां से हमने कॉपी किया लोकसभा एंड राज्यसभा, हाउस ऑफ लॉर्ड्स एंड हाउस ऑफ कॉमन, जैसे हम कहते हैं लोकसभा एंड राज्यसभा। ठीक है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल हैव बीन टेकन फ्रॉम विच कंट्री? डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, बच्चे हमारी कंट्री में दो तरह के राइट्स हैं, एक तो है फंडामेंटल राइट्स, एक है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स। फंडामेंटल राइट्स के पीछे कोर्ट की पावर है, कोई भी अगर हमारा फंडामेंटल राइट वॉयलेट करता है तो वी कैन गो टू सुप्रीम कोर्ट। लेकिन डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में कुछ ऐसी लाइंस लिखी गई हैं, गवर्नमेंट उनको मान भी सकती है नहीं भी मान सकती। लाइक उसमें लिखा गया कि गवर्नमेंट शुड टेक स्ट्रिक्ट एक्शंस टू फॉर दोज पीपल हु आर लिविंग बिलो पॉवर्टी लाइन, सो दैट ड्यू टू स्टार्वेशन देयर लाइफ कुड नॉट बी इन डेंजर। तो इसका मतलब है गवर्नमेंट को उनकी हेल्प करनी चाहिए। लेकिन आज भी आप इंडिया में कितनी बैगर्स को देख रहे हो, गवर्नमेंट कर भी रही है लेकिन गवर्नमेंट के ऊपर किसी भी तरह से कोई भी कंपल्शन नहीं है। दैट इज डायरेक्टिव प्रिंसिपल। दिस हैज बीन टेकन फ्रॉम विच कंट्री? आयरलैंड, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन। ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स कहां से लिए गए हैं? आयरलैंड। नेक्स्ट इज लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रटर्निटी एंड जस्टिस इज द पार्ट ऑफ विच प्रीएम्बल? इंडियन, साउथ अफ्रीका, यूएस, इंडिया, वेरी गुड। हाँ जी, इंडिया इज अ सोशलिस्ट कंट्री, हाउ? एनी इन वन लाइन, इंडिया इज अ सोशलिस्ट कंट्री। बहुत इजी है बच्चे, सोशल वर्ड क्या है? सोशल वेलफेयर। हाँ जी, वेरी गुड। हाँ, सिंपल लाइन, इंडिया इज अ सोशलिस्ट कंट्री क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट जो है उसका मेन मोटिव प्रॉफिट मोटिव नहीं है, क्या है? सोशल वेलफेयर। वेल्थ का मतलब क्या होता है? हमारी कंट्री में जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं, इट इज जनरेटेड। जनरेटेड का मतलब होता है जो भी इनकम है वो किसी एक पर्टिकुलर जो है वो ग्रुप को नहीं दी जाती है, दैट इज शेयर्ड एंड डिस्ट्रीब्यूटेड इक्वली। एंड इंडियन गवर्नमेंट जो है उसका मेन जो मोटिव क्या होना चाहिए अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन? टू लेसन द गैप बिटवीन रिच एंड पुअर बाय हेल्पिंग द पुअर बाय प्रोवाइडिंग देम प्रॉपर रिसोर्सेज। दिस इज कॉल्ड सोशलिस्ट कंट्री। अच्छा, ये बताओ कि क्या हमारी कंट्री पूरी तरह से सोशलिस्ट है? हाँ, तो क्या है? सेमी नहीं कहते इसको, क्या कहते हैं? हाँ, हमारी कंट्री की इकोनॉमी जो है ना वो क्या है? मिक्स, वेरी गुड, मिक्स इकोनॉमी। इसका मतलब है हमारी कंट्री में पब्लिक सेक्टर भी है और प्राइवेट सेक्टर भी है। पब्लिक की बात करें, इट मीन्स सम ऑफ द डिपार्टमेंट्स they are have been under the control of government, like coal mines. क्यों? coal mines जो हैं ये सबसे dangerous होती है। अगर ये private लोगों को दी जाएंगी ना तो वहां पे accident होगा, suppose कुछ भी हुआ तो private लोग उसको क्या कर लेंगे? दबा लेंगे, news बाहर नहीं आएगी। तो workers के साथ कुछ भी होगा तो private लोग उनको compensation नहीं देंगे। और private जो लोग होते हैं उनके पास उनका कोई attendance का record भी नहीं होगा, ये बच्चों को भी इम्प्लॉय कर सकते हैं। और सपोज कभी माइनिंग में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है या एरिया जो है वो दब जाता है, लेबर की डेथ हो जाती है, तो वहां पे कंपनी एक्ट जो है वो प्रिवेल नहीं करे, कंपनसेशन नहीं प्रॉपर होगा। लेकिन अगर वो गवर्नमेंट है तो उन सबका रिकॉर्ड किसके पास होगा? गवर्नमेंट के पास। तो ऐसे बहुत से एरियाज हैं जिसमें रिस्क ज्यादा होता है,
ये एरियाज किस सेक्टर में रखे गए हैं? पब्लिक, पब्लिक का मतलब है गवर्नमेंट, ठीक है। सेकंड इज प्राइवेट, कुछ एरियाज गवर्नमेंट ने प्राइवेटाइज कर दिए हैं, क्योंकि गवर्नमेंट को क्या फायदा हो रहा है आगे से आगे प्राइवेटाइजेशन का, कि गवर्नमेंट का प्रेशर जो है, गवर्नमेंट का बर्डन जो है वो कम हो रहा है। जैसे बैंक है दो तरह के होते हैं, पब्लिक भी होते हैं एंड प्राइवेट। अगर आप पीएनबी एसबीआई में आपका अकाउंट है तो वो गवर्नमेंट बैंक है, अगर एचडीएफसी में है, आईसीआईसीआई में है तो क्या है? प्राइवेट। इसी तरह से स्कूल्स, स्कूल्स भी दो तरह के होते हैं, गवर्नमेंट एंड प्राइवेट, ठीक है। हॉस्पिटल्स भी दो तरह के होते हैं, पब्लिक एंड प्राइवेट। सिविल हॉस्पिटल किसमें आता है? सिविल हॉस्पिटल किसमें आएगा? पब्लिक में एंड प्राइवेट, लाइक जलंधर में तो बहुत से प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, ठीक है। हाँ जी, ओके। रेलवे, रेलवे किसमें आएगा? पब्लिक में। नो डाउट अभी रिसेंटली एक ट्रेन जो थी उसको प्राइवेटाइज किया गया, लेकिन उसका फायदा नहीं हुआ क्योंकि उसके फेयर बहुत ज्यादा थे। अगर कोई पर्सन, प्राइवेट पर्सन ट्रेन खरीदेगा तो पहले पूरी ट्रेन ट्रैक कहाँ से खरीदेगा? उसकी ट्रैक जो है उसका ट्रैक का कहाँ से उसका, वो क्या अपनी लैंड खरीदेगा सर? दैट इज नॉट पॉसिबल। स्टिल दिस रेलवे इज अंडर द कंट्रोल ऑफ पब्लिक सेक्टर। प्राइवेट का मतलब बसेस प्राइवेट है। पीआरटीसी, पंजाब रोडवेज ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन, ये क्या है? प्राइवेट। प्राइवेट है कि पब्लिक है? पब्लिक है, ओके। मर्सिडीज बैंस बसेस जो है वो प्राइवेट है, मर्सिडीज बैंस। हाँ, इंडो कैनेडियन बसेस जो हाँ क्या है? प्राइवेट है। पीआरटीसी क्या है? पब्लिक है, ठीक है। ऐसे ही अगर यूटी की बात करो ना, चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ में बहुत सी बसेस है, वहां पे सीटीयू लिखा होता है, तो वो पब्लिक है या प्राइवेट है? चंडीगढ़ ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग। ऐसे ही डीटीसी क्या है? डीटीसी दिल्ली में जाओगे, दिल्ली, दिल्ली वो इसमें आएगा, दिल्ली ट्रांसपोर्ट। हाँ, मुंबई में बेस्ट है, वो पब्लिक है। यस, इट मींस माय मोटिव इज टू टेल यू, इन आवर कंट्री देयर इज अ मिक्स इकोनॉमी। मिक्स इकोनॉमी का मतलब होता है सम सेक्टर्स आर कंट्रोल्ड बाय प्राइवेट पीपल, सम सेक्टर्स आर कंट्रोल्ड बाय पब्लिक पीपल। पेट्रोलियम, पेट्रोलियम भी प्राइवेट हो गया क्योंकि लोगों ने अपने अपने पेट्रोल पंप खरीदना शुरू कर दिया। एयरलाइंस, एयरलाइंस जो है वो भी दो तरह की होती है। किंगफिशर, किंगफिशर जो है वो क्या थी? प्राइवेट, विजय माल्या की, है ना। पब्लिक में क्या है? एयर इंडिया। अब तो नहीं है, कईयों के प्राइवेट है, किसका मतलब प्राइवेट है? अंबानी वगैरह है, उनके प्राइवेट जेट है। हाँ जी, हाँ यस, इलेक्ट्रिसिटी पब्लिक है लेकिन उसको कई कंट्रीज ने प्राइवेटाइज किया है। जितनी प्राइवेटाइजेशन ज्यादा होगी ना, बिल ज्यादा है, क्योंकि अल्टीमेटली आपको इलेक्ट्रिसिटी कट फेस नहीं करने पड़ेंगे, और उसमें क्या होगा, आपके चार्जेस जो है वो मेंटेनेंस चार्जेस आपको ज्यादा देने पड़ेंगे। तो इसलिए लोग कई बार क्या करते हैं, प्राइवेटाइजेशन को अपोज करते हैं, लोग नहीं चाहते कि प्राइवेटाइजेशन ज्यादा हो, ठीक है।